नमस्कार साथियों, अगर आपके मुंह या गले में इन्फेक्शन हो गया है जिसके कारण मुंह या गले में अल्सर या छाले हो गए हैं और आपको खांसी रहने लगी है, खासकर सूखी खांसी या खांसी की एक ठसक सी घर कर गई है, अगर आपकी छाती में इन्फेक्शन हो गया है और थोड़ा बहुत चलने फिरने या काम करने पर ही थक जाते हैं, हाँफने लगे हैं, सांस फूल जाता है और खांसी आने लगती है, अगर आपको पेट या आंतों में इन्फेक्शन हो गया है और आपको या तो कॉन्स्टिपेशन रहने लगा है या लूज मोशन की शिकायत रहती है, आपका डाइजेशन सिस्टम खराब हो गया है, आपका खाया पिया नहीं पचता, अगर आपको पेशाब की थैली या नली में इन्फेक्शन हो गया है, आपको बार बार पेशाब जाने की शिकायत रहने लगी है, आप थोड़ा बहुत करते हैं, खुलकर पेशाब नहीं करते और थोड़ी देर बाद में फिर से पेशाब जाना पड़ता है और आपको हमेशा गहरा पीला, नारंगी या लाल बदबूदार पेशाब आने लगा है, तो इन्फेक्शन के कारण आपके पेट में, आपकी नसों में गर्मी घर कर गई है, हो सकता है अंदर कोई अल्सर या फोड़ा हो गया हो। दोस्तों, मुख्य रूप से ये प्रॉब्लम्स बाहर का अनहाइजीनिक और ऑयली खाना खाने, ज़्यादा मिर्च मसालेदार खाना खाने, ज़्यादा धूल व मिट्टी के पराग कणों के संपर्क में रहने से और लगातार अधिक मात्रा में ड्रिंकिंग, स्मोकिंग, तंबाकू और गुटखे के सेवन के कारण हो सकती है। अगर इन प्रॉब्लम्स पर समय पर ध्यान नहीं दिया जाए तो अल्सर, टीबी, कैंसर जैसी नुकसान देने वाली बीमारियां होने का रिस्क बढ़ जाता है। तो अगर आपको या आपकी फैमिली में किसी को भी इस तरह की प्रॉब्लम्स हैं और काफ़ी उपाय व दवाइयाँ ले लेकर थक चुके हैं, तो मैं हूं आयुर्वेद एवं होम रेमेडी एक्सपर्ट डॉक्टर एस यादव और आज के इस वीडियो में मैं आपको इन्फेक्शन के कारण हुई इन सभी समस्याओं को दूर करने का एक ऐसा आसान आयुर्वेदिक घरेलू उपाय बताऊंगा जिसका कुछ दिन लगातार सेवन करने से आपकी ये सभी समस्याएं जड़ से खत्म हो जाएंगी। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंफॉर्मेटिव वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं शरीर में इन्फेक्शन के कारण पैदा हुई इन सभी समस्याओं को दूर करने के आयुर्वेदिक उपाय के प्रयोग विधि के बारे में विस्तार से। दोस्तों, इस उपाय में, इस नुस्खे में प्रयोग करने के लिए जो चीज़ हमें चाहिए उनमें है शहद, तुलसी पत्तर, अदरक, काली मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर। दोस्तों, ये सब देसी आयुर्वेदिक हर्ब्स हैं जो बड़ी आसानी से हम सब के घरों में मिल जाते हैं। इन सब हर्ब्स में भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लामेटरी, एंटी एलर्जिक, एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ मौजूद होती हैं और इन सब के अलावा हल्दी में एक एक्स्ट्रा करक्यूमन घटक भी होता है जो इन्फेक्शन को दूर करने व डैमेज सेल्स को रिपेयर करने में मुख्य भूमिका निभाते हैं। इसके अलावा आपके शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता भी मजबूत होती है। नुस्खे को बनाने की विधि के लिए सबसे पहले एक कटोरी में 2 चम्मच शहद लें, इसमें 7-8 तुलसी पत्तर व आधा इंच अदरक के टुकड़े का रस मिला लें और साथ में 1/4 चम्मच काली मिर्च पाउडर व 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर इसमें अच्छी तरह से मिला लें। इस तैयार नुस्खे को दिन में कम से कम 3 बार सेवन करें और इसके कम से कम 1 घंटे तक कुछ भी खाए पिए नहीं। रात को सोने से पहले इस नुस्खे का सेवन जरूर करें क्योंकि रात को नुस्खे का असर दोगुना देखने को मिलता है। इस नुस्खे का कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है और हर आयु वर्ग के लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। पहले दिन से ही इस नुस्खे का असर 50% दिखेगा और 100% असर देखने के लिए 5 से 10 दिन तक इसका लगातार सेवन करें। पुराने से पुराने इन्फेक्शन को दूर करने के लिए यह नुस्खा 100% कारगर है। उम्मीद है आप इस जानकारी का पूरा फ़ायदा उठाएंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगले वीडियो में इसी तरह की किसी दूसरी जानकारी के साथ फिर मिलेंगे। तब तक खुश रहें, स्वस्थ रहें। हमारे साथ जुड़ने के लिए आप सबका धन्यवाद।